सोनिक पर पहली बार देखिए द लेजेंड ऑफ हनुमान हर रोज शाम 7 बजे सोनिक पर। Watch full episodes on Jio Hotstar. अब हम क्या करें? तुम्हारी इस खांसी जुकाम ने तो सबको परेशान कर रखा है। मैं खांसी जुकाम का एक मैजिकल काढ़ा बनाकर पी लेता हूँ, फिर देखते हैं। बाईस का मिक्स हो। हाँ। क्या हुआ? डोंट नो। वाह, काढ़ा पी के एकदम आराम आ गया। अब ठीक लग रहा है। आहा हा। मेरे बच्चों, ये क्या हो गया? मम्मी! रुद्रा ने कड़वा और गंदा सा काढ़ा पी लिया और हमारा ये हाल हो गया। कितना कड़वा था। नो पेन नो गेन। कुछ पाने के लिए थोड़ी तकलीफ तो सहनी ही पड़ती है। खैर, मैं तुम पर ऐसा मैजिक कर देती हूँ कि फिर किसी काढ़े का तुम पर असर नहीं होगा। रुद्रा, अब यहाँ क्यों है? वो इसलिए क्योंकि यहाँ कोई नहीं आता। मुझे तो ये नॉर्मल खांसी नहीं लगती। जहाँ मैं होता हूँ वहाँ सब खांसते हैं और मेरे जाते ही सब ठीक हो जाते हैं। ऐसा क्यों? अगर एक बार इन्फेक्शन हो गया तो वो सब भी खांसते रहने चाहिए ना। कोई तो है जो इतना बड़ा सीन क्रिएट करना चाहता है कि मुझे स्कूल से निकाल दिया जाए। मुझे उसका पता करना ही होगा। ये रुद्रा कहाँ गायब हो गया? MBTV कॉरिडोर, गिव रिपोर्ट। ओह, तो केमिकल गोडाउन में छुपे हैं। मुझे थोड़ा सोचने और प्लानिंग करने के लिए टाइम चाहिए। तब तक हमें यहाँ रहना होगा। आइडिया। रुद्रा, मुझे मालूम है तुम यहाँ हो। कम आउट। तुम्हें घर जाना ही होगा रुद्रा। रुद्रा। अच्छा, अच्छा। एक बात बताओ। ओह नो नो नो, जल्दी कुछ नहीं किया तो इस केमिकल की वजह से स्कूल ब्लास्ट हो जाएगा। ओह, Zibaiska, Sakum, Stopum! दादाजी, LMS security.
थैंक यू जय सिंह जी, आप रुद्रा को घर ले जाने आए हैं शायद। माफ करना दादाजी, मुझे लेट तो नहीं हुआ? नहीं, कोई बात नहीं। उदास मत हो रुद्रा, लाइफ में ऐसी छोटी बड़ी प्रॉब्लम्स तो आती रहेंगी। बी ब्रेव। मैं तुम्हारे गले का एक्सरे लेकर देखता हूं। कितना मजा आ रहा है। कर भला तो हो बुरा। जेनी जॉडी ने रुद्रा का पीछा यहाँ भी नहीं छोड़ा। मैं तो कहता हूँ अब की बार इनकी तबीयत से क्लास लेनी चाहिए। जेनी जॉडी ने मेरे जरिए बहुतों को परेशान किया है। दादाजी, आप मेरी हेल्प करेंगे ना? मेरे पास एक प्लान है। रुद्रा मुंह खोलो। अब की बार मैं ऐसा मैजिकल काढ़ा तुम्हारे गले में डालूंगा कि कड़े से कड़ा जिद्दी बैक्टीरिया भी दम तोड़ देगा। वापस से काढ़ा नहीं, जेनी भागो यहाँ से। अरे चलो, ग्राउंड के पास भागो। जल्दी चलो, जल्दी चलो, जल्दी निकलो। अब मजा आएगा। हेलो जॉडी। रुद्रा, क्या कहते हो? एक फुटबॉल मैच हो जाए? हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं? बच्चों, मम्मी, मैं हूँ जॉडी। जॉडी तुम? तो जेनी कहाँ है? जेनी जॉडी ने बैक्टीरिया बॉल बनकर रुद्रा को बीमार कर दिया था। किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि इन सब में मेरा हाथ था। क्या जेनी जॉडी, ये कैसा मजाक है? तुम दोनों की वजह से रुद्रा के साथ साथ पूरा स्कूल परेशान हो गया। मैं अभी मैडम कानून गो से तुम्हारी कंप्लेंट करती हूँ। नो मम्मी, प्लीज, वी आर सॉरी। रुद्रा, वी आर सो सॉरी। शक्ली ना जाने दो, बच्चों से गलती हो गई, माफ कर दो। पर आगे से ऐसा मजाक कभी मत करना। मैं चलता हूँ, सब अच्छे से पढ़ाई करना। रुद्रा,
मैडम कानूनगो से मैं बात कर लूंगा, तुम अपना ख्याल रखना। जी दादाजी। चलो अब मैं चलता हूँ। मायरा, मैं सिक्योरिटी को भेजते भेजते मुझे उनकी गोद में क्यों पटक दिया? सॉरी मिस। चुप, सब चुप हो जाओ। डिनर के बाद तुम तीनों को 8 घंटे का डिटेंशन। सिक्योरिटी वो इसमें हमारी कोई गलती नहीं है। कोई हमें फंसाने की कोशिश कर रहा है। 12 घंटे। अब और मुंह खोला तो 12 घंटे का डिटेंशन कर दूंगी। सॉरी टू से मिस सिक्योरिटी, पर अगर हम 12 घंटे डिटेंशन में रहे तो पूरी रात निकल जाएगी। हम सुबह कब उठेंगे, कब क्लास के लिए तैयार होंगे? हम क्लास में लेट हुए तो मैडम कानून को रीजन पूछेंगी, और रीजन बताएंगे तो आपका नाम लेना पड़ेगा। फिर मैडम कानून को आपसे भी क्वेश्चन करेंगी। हाँ, वो तो है। मिस सिक्योरिटी, क्यों ना आप स्टार्टिंग से डिटेंशन टाइम स्टार्ट कीजिए। 1-1 घंटा करके ठीक रहेगा। अब तक का सब कैंसिल कीजिए। अब जैसे हम कोई गलती करेंगे, आप 1-1 घंटा करके डिटेंशन बढ़ाना। ठीक है, तुम लोग जाओ। अब फिर से शुरू करेंगे। अब तक का डिटेंशन कैंसिल। हाँ। हाँ? वो पूरा डिटेंशन कैंसिल करके भाग गए। नो! वो मुझे बातों में उलझाकर भाग गए। रुद्रा! रुद्रा, इसमें तो कोई शक नहीं कि जेनी जॉनी ही अपने फ्रेंड्स के साथ हमारे पीछे पड़े हैं। लेकिन वो हर बार हमें पहचान कैसे लेते हैं? इस बार तो हमने मास्क भी बदल लिए थे। ओए कम ऑन स्टूडेंट्स, सब जल्दी से बाहर ग्राउंड में आ जाओ। आतिशबाजी का टाइम है। गो गो गो, इट्स सेलिब्रेशन टाइम। हाँ, मेरे शू पर ये रेड डॉट कैसा है? मायरा, वरुण, ये देखो, मेरे शू पर एक रेड डॉट। हो ना हो इसी रेड डॉट की वजह से जेनी जॉर्डी मुझे स्पॉट कर लेते हैं। रुद्रा, अगर तुम डॉट को ही आउट कर दो, तब जेनी जॉर्डी क्या करेंगे? लगता है रुद्रा ने अपने शू पर रेड डॉट देख लिया है। अब इतने सारे मास्क में हमें रुद्रा का पता कैसे चलेगा? रुद्रा को लोगों को हेल्प करने का बड़ा शौक है ना, अब वही शौक उसे ले डूबेगा। इनी मिनी माइनी मो, जेनी का मैजिक शुरू हो।
जेनी, हम कितने भी आइडियाज लगा ले पर रुद्रा को फंसाना इम्पॉसिबल है। मामू प्लीज हेल्प कीजिए। मैं जादू, मैं माया जाल, डर मुझसे, मैं हूँ शाकाल। मेरा भांजा और भांजी ऐसे लुटे पिटे क्यों हैं? मामू, आपके वन एंड ओनली वन दुश्मन रुद्रा ने हमारा ये हाल किया है। क्या? रुद्रा को छोड़ना मत मामू, उसने हमें दौड़ा दौड़ा कर रुलाया है। जेनी जॉडी, तुम दोनों मेरे दो अनमोल रतन हो। तुम्हारे लिए तो मैं कुछ भी करूंगा। रुद्रा! रुद्रा, मजे कर रहे हो, पर अब मजा का टाइम ओवर, सजा का टाइम शुरू। सब डर कर भाग गए, पर हमेशा की तरह तुम मैदान में डटे हो। गुड, पर आज सब देख लेंगे कि जब मुसीबत सिर पर हो तो डरना जरूरी है। रुद्रा की उम्र और रुद्रा के जादू पर कभी शक मत करना। 22 का प्रोटेक्शन स्क्रीन क्रिएटो। डरना जरूरी है। बाईस का बूम चिक चिक बूम। मामू भी रुद्रा को काबू में नहीं कर सके। जैसा कि मैंने अनाउंस किया था, स्टूडेंट ऑफ द डे मेरे साथ मेरा बर्थडे केक कट करेगा। अनडाउटेडली रुद्रा स्टूडेंट ऑफ द डे है। आज के इस स्पेशल केक पर मुझसे ज्यादा रुद्रा का हक है। कम ऑन रुद्रा। हाँ। Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Watch India's largest kids library only on Jio Hotstar. Download the app now.